बिना वाटरप्रूफ फोन से कभी एक अंडर वाटर ट्रांजिशन किया है? चलो मैं आप लोगों को करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर मैंने एक वाटरप्रूफ फोन पाउच लेकर के उसके अंदर मैंने अपने फोन को डाल दिया। वीडियो रिकॉर्डिंग को शुरू करता हूँ, आगे की तरफ मूव करूंगा एंड सीधा मोबाइल को पानी के अंदर डाल करके वीडियो को ब्लॉक कर देना है। उसके बाद आ जाऊंगा सेकंड लोकेशन पे एंड मोबाइल को पानी के अंदर डाल करके वीडियो रिकॉर्डिंग को शुरू करूंगा। उसके बाद मोबाइल को ऊपर की तरफ लाते हुए कुछ इस तरीके से ये दूसरा वीडियो भी मैं रिकॉर्ड कर लूंगा।